क्या रात को सोते समय आपको खर्राटे होता है? कृपया समय से पहले सावधान हो जाइए। खर्राटे को साधारण समस्या मत समझो, ये बहुत सारे असाधारण बीमारी की जड़ है। खर्राटे से होने वाले 8 नुकसान। 1. अनिद्रा, इंसोम्निया। 2. मानसिक तनाव, मेंटल स्ट्रेस। 3. उच्च रक्तचाप, हाई ब्लड प्रेशर। 4. दिल का दौरा, हार्ट अटैक। 5. मस्तिष्क और हृदयघात, ब्रेन एंड हार्ट डिजीज। 6. मधुमेह, डायबिटीज। 7. अपमृत्यु, अननेचुरल डेथ। 8. सिरदर्द, हेडेक के साथ अनेक समस्या होता है। आज ही मंगवाए, खर्राटे के साथ इन सारे रोगों से मुक्ति पाए। तुलसी हर्बल की तरफ से धन्यवाद।